आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि भाई आप अपने पेट्स कब गिव अवे करोगे। फाइनली आज मैं आप लोगों को बताने लगा हूँ। जैसा कि आपको पता ही है कि हमने 100+ डक्स को गिव अवे किया था, तो मैंने आप लोगों से कहा था कि ये सारे के सारे पेट्स मैं आपको 10K पे गिव अवे करूंगा। 10K अभी हुए नहीं, उससे पहले ही बहुत ज्यादा कमेंट्स आ रहे थे कि भाई आप अपने प्लीज पैरट्स गिव अवे कर दो। तो मैंने अपने हैंड टीम 12 पैरट में से 6 पैरट गिव अवे कर दिए थे। बाकी के 6 हैंड टीम पैरट मैं 10K पे गिव अवे करूंगा। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर लो, नीचे प्यारा सा कमेंट कर लो। और कम्युनिटी में मैंने अपना सेकंड चैनल और व्हाट्सएप चैनल लगाया हो तो उसको भी जाकर जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।